آپ نے پہلی بار آنکھیں کھولیں، اندھیرا ہے، ہوا میں دھول اور گرمی کی بو آتی ہے۔ آپ کا جسم چھوٹا، نازک اور گیلی کھال سے ڈھکا ہوا ہے۔ آپ ابھی تک دنیا کو نہیں سمجھتے، لیکن آپ کے پھیپھڑے کام کرتے ہیں اور وہ پکار اٹھتے ہیں۔ تم ایک ہائینہ کتے ہو، ایک ماند کے گندے فرش میں پیدا ہوا، آواز کے ساتھ پیدا ہوئے۔ آپ خاموش نہیں رہ سکتے۔ تمہاری پہلی آواز کوئی پر نہیں، سسکیاں نہیں، یہ ایک رونا ہے، بلند آواز، تیز لامتناہی، اور پہلے ہی وہ رونا خطرناک ہے۔ دوسرے ہائینہ کے بچے، وہ خاموش رہتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ خاموشی انہیں محفوظ رکھتی ہے۔ باہر کے شکاری، شیر، چیتے، گیدڑ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں۔ ایک پرسکون اڈا، ایک پوشیدہ اڈا ہے، لیکن تم نہیں روک سکتے۔ تیرا رونا رات کو چھینکتا ہے۔ آپ کی ماں اپنے جسم کو قریب سے دباتی ہے، آپ کی کھال چاٹتی ہے، آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن آپ رو رہے ہیں۔ اس کا تصور کریں، آپ کی ہر آواز وہ آواز ہو سکتی ہے جو خطرے کو آپ کی دہلیز پر دعوت دیتی ہے۔ پہلے ہی ایک ہائینہ کے طور پر زندگی جو رونا نہیں روک سکتی، بیکار ہے۔ ہائیناز ایک سخت معاشرے میں رہتے ہیں، ایک قبیلہ۔ آپ کی پیدائش کے لمحے سے آپ کی جگہ کا انتخاب کیا جاتا ہے، آپ کی طرف سے نہیں بلکہ آپ کی ماں کی طرف سے۔ اگر وہ اعلیٰ درجہ کی ہے تو آپ کے پاس طاقت ہو سکتی ہے، اگر وہ کم درجہ کی ہے تو آپ کو تکلیف ہو سکتی ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ درجہ آپ کی قسمت کا فیصلہ کرے، آپ کا رونا مصیبت کا باعث بنتا ہے۔ دوسرے کتے آپ کو سنتے ہیں۔ ہائینہ دانتوں کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، وہ شروع سے لڑتے ہیں، اور آپ کی لامتناہی آواز آپ کو ہدف بناتی ہے۔ آپ چھپا نہیں سکتے، آپ گھل مل نہیں سکتے۔ آپ توجہ مبذول کریں، اور ہائیناز کی دنیا میں توجہ خطرناک ہے۔ آئیے، آپ کے پنجوں میں قدم رکھیں۔ آپ کو بھوک لگی ہے، ہمیشہ بھوکا رہتا ہے۔ ہائینہ کا دودھ بھرپور ہے، لیکن یہ آپ کی ماں کے پیٹ تک پہنچنے کی جنگ ہے۔ بھائیوں اور بہنوں کو دھکا، تم بڑے ہوتے جا رہے ہو۔ دن رات کے بیچ وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ تمہارے دانت تیز ہوتے ہیں، جوڑی مظلوم ہوتے ہیں، اور تمہاری شکل ایک کام ازور سے بچے سے نکل کر ایک جوان ہینا بنا لگاتا ہے۔ لیکن تمہاری سب سے پرانی عادت، رونا، وہ کبھی نہیں چھوٹی۔ پہلے جس آواز نے تمہیں خاطر بنایا تھا، اب وہ آواز خود تمہاری پہچان بننا لگا ہے۔ تم جب دن سے باہر نکلتے ہو تو تمہارے لیے سب کچھ نیا ہوتا ہے۔ آسمان بہت بڑا، گھاس تمہارے سے بھی اونچی، اور دروازے تک جنگل کا شور، لیکن تمہاری گل اب بھی ہوا میں گونجتی ہے، اور یہ بار یہ گل اور بھی خطرناک ہو گئی ہے، کیونکہ تم اب جوان ہو چکا ہو۔ بچپن کی سرنگ، اندھیرا اور ماں کے گارڈن میں دب کر بچائے جانے والے دن پہلے چھوٹ گئے ہیں۔
अब तुम्हारी जोड़ी में बात है, तुम्हारी दांत हड्डी तोड़ने के लिए है, और तुम्हारी आवाज़ जो कभी सिर्फ एक बच्चे का रोना थी, अब सवाना में गूंजती है। लेकिन वो आदत, वो बेचैन गल अब भी तुमसे छूटी नहीं। तुम दाऊदते हो, शिकार करते हो, अपने खंडन के साथ हाथ और लड़ते हो, लेकिन तुम्हारी गल तुम ही अलग बना देते हैं। जब तुम रात को कबीले के साथ शिकार पर निकलते हो, तुम्हारी आवाज़ दरवाजे तक सुनाई देती है। गज़ल और वाइल्ड बेस्ट जैसी ही तुम्हारी गल सुनते हैं। त्रिंत भाग खड़े होते हैं, बिकी हीना तुम पर गौर करते हैं, कुछ तो घुसते हैं, क्योंकि तुम्हारी एक गल उनका शिकार बढ़ा देता है। लेकिन कुछ पालों में तुम्हारी गल एक और काम करती है, वो तुम्हारे साथी को रास्ता देखती है। जंगल का अंधेरा, घास का समंदर और दरवाजे तक फुलता सवाना, तुम्हारी आवाज़ एक निशानी बन जाती है, एक जगह जहाँ कबीला एक साथ हो सकता है। फिर आता है शेर। शेर और हीना की लड़ी कभी ख़त्म नहीं होती। रात को जब तुम्हारे ओ और रोता है हुआ में नाकाम होते हैं, शेर त्रिंत मिट्टी कराते। वक्त और तेज भागने लगता है। तुम अब सिर्फ जवान शिकारी नहीं रहे, बल्कि एक गरीब कबीले का हिस्सा हो। तुम्हारी दांत हड्डी तो देती हैं, तुम्हारी टांगों में रात भर दौड़ने की ताकत है, और तुम्हारी आवाज़ जो बचपन में सिर्फ एक बेची रोना थी, अब एक ऐसी पेचे बन चुका है जो दरवाजे तक सवाना में घूमती है। लेकिन वक्त किसी के लिए रुकता नहीं। धीरे धीरे तुम्हारी रूप में बदलाव आना लगाता है। पहले जितनी तेज तुम भागते हैं, अब यातना नहीं है। पहली जितनी शिद्दत से तुम लड़ते हैं, अब यातना नहीं है। कबीले के अंदर नए बच्चे अदा हो गए हैं, नए शिकारी बन रहे हैं, और तुम्हारी आवाज़ जो कभी सबसे तेज थी, अब इनके हंसी और ऑफिस के बीच धीरे धीरे दबाई जाने लगती है। फिर भी तुम चुप नहीं होती। तुम्हारी आदत वही है, तुम बात करते हो, तुम अपना वजह याद दिलाती हो। तुम्हारी आवाज़ एक पुरानी घंटी की तरह है जो हमेशा गूंजती रहती है, चाहे सब नई आवाज़ों में ढाक दिया हो। कबीला की राजनीति अब और भी बदल गई है। जो ख्वातीन जवान हैं वो और ज़्यादा तक़वियत हो गई है। तुम्हारी माँ की जगह ना सेहरे ले चुके हैं। रानक के खेल में तुम्हारी बात तुम्हें कभी ऊपर नहीं ले गई। लेकिन तुम अब एक और चीज समझ गए हो, जंगल में रैंक से भी ज़्यादा ज़रूरी है जिंदा रहना। और तुमने वही किया, तुमने अपना रूप, अपनी आवाज़, अपनी कामियों के बावजूद अपने आप को बचाया। जब तुम बुढ़ापे की तरफ बढ़ने लगते हो, तुम्हारी दाऊद धीमी हो जाती है। शिकार में पहले तुम सबसे आगे होते हैं, अब तुम सबसे पहले। लेकिन कबीले के नए जवान तुम्हें फिर भी पढ़ते हैं, क्यों? तुम्हारी आवाज़ उनके लिए एक कहानी है। वह आवाज़ जैसे उन्होंने बचपन से सुना, वह आवाज़ जो हमेशा कबीले के साथ रही। तुम्हारी गाल अब एक लेजेंड बन चुकी है। रात के एक शांत पाल में जब सवाना में हुआ चल रही होती है, तुम अकेला बीतते होते हो। तुम्हारे दांत अब पहले जैसी ताकत नहीं, तुम्हारी टांगों में पहले जैसी ताकत नहीं।
लेकिन तुम्हारी सांस अब भी जिंदा है, तुम्हारी आवाज अब भी जिंदा है और तुम होप करते हो, एक लंबी गहरी चीख जो अंधेरे में घूमती है। दूर कहीं कबीला इसे सुनती है, दरवाजा कहीं शेर इसे सुनती है और दरवाजा कहीं इंसान भी। लेकिन अब तुम्हारी गाल डर नहीं, एक कहानी है। और जब तुम्हारी जिंदगी अपनी जिद मौत पर आती है, तुम्हारी आवाज अब भी तुम्हारे साथ होती है। शादी एक दिन तुम चुप हो जाओगे, तुम्हारी सांस रुक जाएगी और तुम्हारी गाल हवा में खो जाएगी। लेकिन कबीले के लिए तुम हमेशा वो हैना रहोगे जो कभी चुप नहीं हुआ। तुम्हारी कहानी उनके हंसी, उनके काल, उनके अल्फावफ्स में जिंदा रहेगी। जंगल का कानून है, सरफ्तत से जिंदा नहीं रहा जा सकता। जिंदा रहने के लिए जैद चाहिए। तुम्हारी गाल ने तुम्हारी बार केतरी में डाला, तुम्हारी माँ को परेशान किया, तुम्हारे कबीले को परेशान किया। लेकिन उसी गाल ने तुम्हें जिंदा भी रखा। और आज तुम्हारी गरीबी कहानी सिर्फ एक सच के साथ खत्म होती है कि जंगल में सबसे बड़ी जीत वही है जो आखिरी सांस तक जीतता रहे। आखिर सालों में तुम्हारी जिंदगी एक अलग मोड़ लेती है। तुम्हारा जिस्म अब धीरे चलन लगता है, दांत इसे तेज नहीं रहे और दौड़ने की ताकत जैसी घास के साथ घुसिक गई हो। लेकिन तुम्हारी आवाज वो अब भी वही है। अब भी तुम्हारे गिले से वो पुरानी गाल निकलती है, कभी पुतली, कभी भरी, कभी इतनी लंबी कि सवाना के पर तक घूम जाएगी। बच्चे तुम्हारी आवाज सुनकर तुम्हारे पास चिपक जाते हैं, जैसी उन्हें तसल्ली मिलती हो कि पुराना है ना अब भी यही है। जवान तुम्हारी आवाज पर मस्कौरती हैं, कुछ मजाक भी बनते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर वो जानते हैं कि ये आवाज कबीले की रूह बन चुकी है। एक रात चांद पूरा खुला होता है, तुम बाहर निकल कर घास में जाने दो। हवा ठंडी चल रही है, दरवाजे से वाइल्ड बेस्ट के झुंड का शोर आता है और भी दरवाजे से शेर की धार। तुम्हारी सांस भरी है, जोड़ी थके हुए हैं, लेकिन तुम्हारे अंदर एक छोटी सी आग अब भी जल रही है। वो आग जो बचपन से तुम्हारी आवाज के साथ चलती आई। तुम गाला खोलकर एक लंबी गेवंजत होप निकलते हो, ऐसी होप जो तुम्हारी गरीबी जिंदगी की कहानी बयान कर देती है। पहला रोना, पहली लड़ाई, माँ के दांतों में चिपक कर बचाए जाने वाले दिन, शिकार की दाऊद, शेर के साथ टकराव, इंसान के डर और है घड़ी। तुम्हारी वो विप रात के आसमान में तैरती है, दूर कहीं और हैना जवाब देता है। फिर एक और धीरे धीरे गुरबा कबीला तमेरी साथ आवाज मिला देता है। सवाना के बीच तुम्हारी गाल जो कभी शराब थी अब एक गीत बन गई है। आखिर में जब तुम्हारी सांस धीमी हो जाती है और तुम्हारी आंखें बंद हवन लगती हैं, तुम अकेला नहीं होती। तुम्हारी माँ की याद, तुम्हारे साथियों की हंसी और तुम्हारी अपनी गाल की गेओनिज तुम्हारे घर देती है। तुम्हारी आवाज तुम्हारे बाद भी रहेगी, हुआ में, कबीले के दिल में और जंगल के कहानियों में। जंगल का सच ये है, हर एक जानवर किसी न किसी कामी के साथ अदा होता है। कोई धीमा है, कोई छोटा है, कोई रोटी हुई बात के साथ अदा होता है। लेकिन अगर तुम ज़ैद करते हो, अगर तुम कभी हार नहीं मानते, तो वही कामी तुम्हारी पेचे बन जाती है। तुम्हारी गाल ना तुम्हें बार केतरी में डाला, लेकिन इसे तुम्हें एक लेजेंड भी बना दिया।
اور آج جب تم چپ ہوتی ہو تمہاری کہانی اب بھی گھوم رہی ہوتی ہے رات کے اندر میں گھاس کے جھنڈ کے پاس اور قبیلے کی ہنسی میں۔ تم وہ ہے نا جو کبھی چپ نہیں ہوا اور جنرل ہمیشہ یاد رکھے گا کبھی کبھی سب سے تیز آواز ہی سب سے بڑی جیت ہوتی ہے۔